Hi guys, good morning. Welcome to It's All About Today. How are you guys doing? Let me know in the comment box below. So yeah, it's 8:30 in the morning and I have had a good sleep. So I'm really happy. I woke up really happy. It makes me feel good, fresh, and yeah, the weather is really pleasant outside. You can like thindi hawaiin chal rahi hai bahar, so it's really nice. But then by the time it's afternoon, by the time the clock hits 12, it gets so hot here. So yeah, I think it's happening everywhere. So yeah, achhi hawa chal rahi hai. Imagine maine fan bhi nahi on kiya hai. This is the only, you know, advantage of putting up in a high-rise building. Otherwise, I really don't prefer high-rise building. Otherwise, just for this reason, just because your house or your flat becomes so really breezy when you open every, you know, door of your room. So your flat becomes so breezy. Like right now, I've not even put on my fan, and I'm feeling so really fine right now sitting without a fan because it's so breezy. So I believe this is the only good advantage of putting up in a high-rise building. So I'm putting up in the 13th floor. So yeah. Okay, so what should we talk about? Okay, you know what guys, I recently purchased, I think it's been 10-15 days now, and I purchased this Patanjali it's Patanjali shampoo. It's for dry and frizzy hair. It's of milk and honey. Yeah, I remember, milk and honey. So it's really nice, and I've been using it now for quite some time. It's been 15 days, so I have had almost 4 to 5 washes of my hair, and my hair feels so nice. You can see that shine, and yeah, this is really nice. And imagine guys, I have really dry, rough and frizzy hair, especially in this kind of weather. So I just thought to come up, go and buy or purchase this shampoo, and it really turned out good for my hair. So yeah, if you want to know a review on it, do let me know in the comment box below. Meko kafi pasand aa raha hai, you know, like hum itna bahar jaake 200 300 ka ek shampoo ka bottle khareedte hain, agar wo aapke kaam nahi aata hai to you at the end you feel yaar it was a waste of money. But even I was not a big fan of Patanjali, but I had started using dheere dheere karke. Jaise sabse pehle maine aloe vera gel liya tha, and then uske baad I purchased ye I think wo face scrub tha. It was really nice, and then I just thought, okay, now let me go ahead and buy a shampoo. It was quite affordable. It did not at all pinch my pocket. So yeah, it was really good, and मेरे को काफी अच्छा लगा. तो अगर आपको इसका review जाना होगा तो please मुझे बताइएगा comment box में बोल के, and yeah, I would love to do a review on it. And हाँ, मुझे पता है एक चीज़ लगता है, आई एम लूजिंग सब्सक्राइबर्स, बट ये चीज़ तब होता है, इस चीज़ की वजह से आई गेट रियली सैड, एंड देन आई डोंट फील लाइक मेकिंग वीडियोज. यू नो व्हाट गाइस, आई डोंट नो, आई जस्ट फील रियली सैड, डिसहार्टेंड अबाउट इट. यूजुअली वेन एवर आई ऑर्गेनाइज, वेन एवर देर इज़ अ गिव अवे हैपनिंग ऑन माई चैनल, तब काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स आ जाते, यू नो, लाइक when there is a win-win thing, you know, चलो भैया क्या पता हमारा लग लग जाएगा. But जब कोई भी एक winner announce होता है, whenever there is an announcement for the winner, I just start seeing a day or a two after the winner is announced, I start losing subscribers, almost 6, 7, 10. It really gives me a hard feeling, you know, कि पता नहीं शायद लोगों को मेरा video नहीं पसंद आ रहा है, या maybe लोग नहीं जीत रहे हैं इसकी वजह से. Come on guys, you need to have a really sportsmanship spirit. ऐसा नहीं चलेगा. And this is just you know, एक normal giveaway है. अगर आप subscribe भी करते हो, you do not need to pay anything from your pocket. आपको notification मिलता है. ठीक है, अगर आपको मेरे videos नहीं पसंद आ रहे हैं, you can always, you know, नहीं अच्छा लगता है वो अलग बात है, आप मुझे बोलो ना कि मतलब कि यू आर नॉट लाइक माय वीडियोस, माय क्वालिटी ऑफ वीडियो इज़ नॉट गुड, और यू वांट मी टू मेक दिस काइंड ऑफ वीडियो, दैट काइंड ऑफ वीडियो. काफ़ी सारी चीज़ें रिक्वेस्ट करो, आप मैं बनाऊंगी वैसे अगर मुझसे होगा. बट ऐसे मतलब एकदम से सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब करना, दैट इज़ नॉट फेयर गाइज. मतलब आई डोंट नो आप लोग को कैसा लगता है, बट मुझे नहीं अच्छा लगता है एज अ यूट्यूबर.
it's not easy to, you know, it's easy to, you know, make a video, but when it comes down to editing, it takes a lot of your time. So please आप ये चीज़ को understand कीजिए, और please अगर आपको मुझसे कोई भी शिकायत हो या कुछ भी, अगर आपको मेरे वीडियो के बारे में नहीं पसंद आता है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए पर्सनली, इसमें कोई हार्म नहीं है. बट प्लीज़ यार ऐसे अनसब्सक्राइब तो मत किया करो, यू नो इट मेक्स यू फील लिटिल बिट यू नो डिसहार्टन्ड, एंड आपको थोड़ा पुल ऑफ कर लेता है नीचे कि यार शायद पता नहीं यार वीडियो बनाओगे नहीं बनाओ. इस चक्कर में एक हफ्ता हो गया मैंने एक वीडियो नहीं अपलोड किया है, सो आई रियली फील सैड अबाउट इट. बट देन आई फील 4, 5, or 6, 10 के जाने से क्या फ़र्क पड़ता है, एटलीस्ट आई हैव पीपल हु आर देयर विद मी, एंड इफ दे वर देयर विद मी इन माई गुड टाइम्स फॉर श्योर देर गोन बी देयर विद मी इन माई बैड टाइम्स टू. सो आई लव यू माई सब्सक्राइबर्स, थैंक यू सो मच फॉर बींग देयर, फॉर ऑल योर मोटिवेशन, फॉर ऑल योर गुड सपोर्ट, फॉर ऑल योर गुड कॉमेंट्स दैट यू गिव मी, ऑल योर जेन्युइन कॉमेंट्स दैट यू गिव मी. आई रियली लव यू गाइज, एंड देर वुड सून बी अ गिव अवे दैट आई वुड बी ऑर्गेनाइजिंग, एंड मैं गिव अवे खाली अगर ऐसा होता तो मैं हर महीने गिव अवे ऑर्गेनाइज करूँ, यू नो, कि ताकि मुझे और सब्सक्राइबर मिले. बट अगर हर महीने गिव अवे ऑर्गेनाइज करके और उसके बाद क्या बोलते हैं, हर महीने मैं सब्सक्राइबर लूज भी कर रही हूँ तो लॉस तो मेरा हो रहा है ना. गिव अवे मैं ऑर्गेनाइज कर रही हूँ, एंड देन आई एम बाइंग ऑल गुडीज. सो मैं खुशी होकर बाहर जाके गुडीज़ खरीदती हूँ, या मुझे कभी फैबपैक से कुछ आता है तो मैंने अगर वो उसको छुआ भी नहीं होता है और वो आज चीज़ मैं आपको देती हूँ तो आई गेट सो हैप्पी, यू नो, पैकिंग देम, सेंडिंग देम. और मतलब अगर मुझसे कभी भी कुछ डिले हो जाता है कुरियर को लेके, तो आई ऑलवेज इन्फॉर्म माय यू नो विनर्स कि इतना डिले हो गया, या तो मैं आउट ऑफ टाउन हूँ और आपको मिल जाएगा ये दिन. मैंने ऐसा कभी नहीं हुआ है यार, तो प्लीज़ आप धैर्य रखिए. कभी ना कभी सब लोग जीतते हैं. इवन आई एम गोइंग रियली बैक, मैंने कभी यूट्यूब शायद सेप्टेम्बर अक्टूबर में ऑफिशियली स्टार्ट किया था, उसके कंपेरेटिवली मेरे वीडियोज़ बहुत ज़्यादा हो गए हैं और सब्सक्राइबर्स इतने नहीं है. बट इट्स ओके, लाइक मुझे वीडियोस बनाना पसंद है, आप लोग के साथ शेयर करना अच्छा लगता है, आपको भी अच्छा लगता है, मेरे लिए यही काफ़ी है. मैं पैसे कमाऊँ नहीं कमाऊँ, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, मुझे कोई कंपनी आके प्रोडक्ट रिव्यू के लिए देती है नहीं देती, दैट समथिंग एल्स. वट एवर इज इन माई बजट, वट एवर प्रोडक्ट आई बाय दैट विड नॉट पिंच माई पॉकेट, आई वुड डेफिनेटली डू अ रिव्यू ऑन इट गाइस. सो दैट इज समथिंग आई जस्ट वॉन्ट टू बी जेन्युइन ऑन इट. मेरे को कोई प्रोडक्ट स्पॉन्सर नहीं कर रही है कि वो आपको मुझे दे रही है और मैं वो चीज़ कर रही हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट. आई हैव टू गो टू द मार्केट, सी, तभी चीज़ें खरीदनी पड़ती हैं. अगर वो थोड़ी एक्सपेंसिव होती है, आई डोंट अर्न, आई हैव अ लॉट ऑफ सेविंग्स, बट आई डोंट वॉन्ट टू स्पेंड ऑल दैट सेविंग्स ऑन दीज थिंग्स. तो जो भी मेरे पास है मैं उससे ही काम चलाती हूँ अपना. तो आई होप यू गाइज कैन अंडरस्टैंड एंड यू गाइज सपोर्ट मी ऑन दैट, एंड या दैट्स ऑल अबाउट माई, आई थिंक ये कुछ ज़्यादा ही सीरियस हो रहा है. बट यही है यार, मतलब कि थोड़ा आई थिंक यू ऑल शुड वेट, यू नो, मतलब कोई भी कभी भी जीत सकता है. मैं कोई आई डोंट डू पार्शलिटी बाय मेकिंग समवन विन, इट्स जस्ट रैंडमली व्हेन आई सी समवन कोई जेन्युइन एफर्ट कर रहा है, कोई मेरे पोस्ट बैक टू बैक इंस्टाग्राम में ट्विटर में भेज रहा है, तो इट शोज दैट एफर्ट, यू नो. तो प्लीज़ दैट्स ऑल गाइस, यू नो, आई रियली डोंट टॉक अबाउट इट बिकॉज इट रियली मेक्स मी फील सैड, एंड या दैट्स इट. सो yeah, so that's it guys, so that was my morning vlog. I don't want to continue it to be a long one, so yeah, there is all about it, and do it, and yeah, that's all, and have a great morning, enjoy your breakfast.